बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। मैं ज़हूर अहमद, ज़हूर मोबाइल रिपेयरिंग से आज जिस मोबाइल पर मैं वर्क कर रहा हूँ ये इन्फिनिक्स का मोबाइल है। इसमें साउंड प्रॉब्लम है। मैं आपको इसकी प्रॉब्लम टेस्ट करवाता हूँ। दोस्तों आपने देख लिया कि मैं इसकी रिंगटोन पर क्लिक कर रहा हूँ, कोई भी रिंगटोन की आवाज़ नहीं आ रही। सबसे पहले मैं इसके रिंगर को टेस्ट करता हूँ, जो मैंने आर्जी तौर पर इस पर लगा कर चेक किया। आपको भी चेक करवाता हूँ। आप रिंगर की आवाज़ सुन सकते हो। रिंगर इसका ओके है। अब मैं मीटर को डेविड मोड पर सेट करके भी आपको रिंगर टेस्ट करवा देता हूँ। आप देख सकते हो कि अपनी रीडिंग ये बता रहा है। अब हम ये जो पॉइंट है, जिस पॉइंटों पर मैंने टांके लगाए थे, इन पॉइंटों की भी रीडिंग टेस्ट कर लेते हैं। आप देख सकते हो कि इन पॉइंटों पर कोई रीडिंग नहीं आ रही। ये 2 पॉइंट हैं, इन दोनों पॉइंटों पर कोई रीडिंग नहीं आ रही। अब हम इसकी स्टेप को टेस्ट कर लेते हैं। कहीं स्टेप में तो प्रॉब्लम नहीं है। मैं अलग-अलग पॉइंट पर रख कर इसके मीटर से रीडिंग टेस्ट कर रहा हूँ। आप देख सकते हो ये पॉइंट पर रीडिंग आ रही है और दूसरा पॉइंट भी मैं टेस्ट कर रहा हूँ। आप इस पॉइंट पर भी रीडिंग आ रही है। इससे साबित हुआ कि ये स्टेप भी इसकी ओके है। मोबाइल को ऑन ही हालत में मैं अब इसके वोल्टेज टेस्ट कर रहा हूँ। मीटर को मैंने डीसी पर सेट कर रखा है। आईसी पर मैं वोल्टेज टेस्ट कर रहा हूँ कि आईसी पर वोल्टेज आते हैं वी बैट के। आप देख सकते हो कि आईसी पर इसके वी बैट के वोल्टेज आ चुके हैं। सप्लाई का इसमें कोई फॉल्ट नहीं है। मीटर को मैंने डेविड मोड पर सेट कर लिया है और आपको मैं दिखाता हूँ। ये जो 2 रेजिस्टेंस हैं, इन पर साउंड की आउटपुट आती है। इस पर रीडिंग आनी चाहिए, इस पर कोई रीडिंग नहीं आ रही। इससे साबित हुआ कि ये जो आईसी है, साउंड ये ख़राब है। इसको रिप्लेसमेंट करते हैं अब। ये जो इसका साउंड आईसी है, इसके ऊपर मैं फ्लक्स लगा रहा हूँ और इसको मैं सबसे पहले रिप्लेसमेंट करूँगा। हीट गन की मदद से मैं इसको हीटिंग कर रहा हूँ और बहुत ही आसानी से मैं इसको अलग कर रहा हूँ। और ये जो मेरे पास एक मदरबोर्ड इन्फिनिक्स का पड़ा हुआ था स्मार्ट 3 का, उससे मैं ये रिंगर आईसी, साउंड आईसी उतार लूँगा। इसके ऊपर भी मैंने फ्लक्स लगा ली है और हीट गन की मदद से मैं इसको उतार रहा हूँ। आप देख सकते हो, इसका नंबर भी आप टेस्ट कर सकते हो। अब मैं फिट कर रहा हूँ। आईसी के दोस्तों आप साइडें टेस्ट कर लें और उसके बाद इसको मैं फिट करूँगा। मुकम्मल साइडें देखकर इसको मैं फिट करूँगा।
अब मैं सबसे पहले इसके ऊपर हल्की सी हीट लगाऊंगा। आप देख सकते हो कि आईसी को मैं थोड़ा बहुत हिला भी रहा हूँ ताकि इसके सभी पॉइंट अपनी सतह पर आ जाएं। मीटर को मैंने डेविड मोड पर सेट कर रखा है। आप देख सकते हो ये जो दो लगी हुई रेजिस्टेंसें हैं इस पर साउंड की आउटपुट रीडिंग आती है। आप देख सकते हो पहले जब हमने टेस्ट कर रहे थे तो कोई रीडिंग नहीं आ रही थी। आईसी की रिप्लेसमेंट करने के बाद इन दोनों रेजिस्टेंसों पर रीडिंग आ चुकी है। अब फिट करके इसको टेस्ट कर लेते हैं। बैटरी कनेक्टर भी इसका ख़राब है, ये टांके लगे हुए हैं बैटरी के। अब मैं टांके लगाकर इसको ऑन कर लूँगा। टांके मैंने लगा लिए हैं और पावर बटन को अब मैं प्रेस कर रहा हूँ। सेट ऑन हो चुका है। लॉक इसका ओपन करके अब हम साउंड पर मैंने क्लिक किया और वॉल्यूम जो इसका है उसको मैं अप डाउन कर रहा हूँ। आप देख सकते हो कि रिंगटोनें इसकी बजने लग गई हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर लें, ज़हूर मोबाइल रिपेयरिंग को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। ज़िंदगी मिली तो अगली वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।